मैंने लगभग 2000 फिल्मों से ज़्यादा की हुई हैं, लेकिन सबका नाम यहाँ लेना मुश्किल है। बट कुछ फिल्मों का नाम जैसे सुल्तान, नीरजा, सिंघम, दंगल, रईस, सीक्रेट सुपरस्टार। यही नहीं, अभी और सुनिए। सो हे गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू अदर रिएक्शन चैनल। स्वागत आप सभी का हमारे चैनल पे फिर से आप सभी का। आई होप सब कि आप सब ठीक होंगे। अगर आप चैनल पे नहीं देख रहे हो, चैनल पे सब्सक्राइब कर देना और ऐसी वीडियो से रिलेटेड रहने के लिए बेल आइकन ऑल पे प्रेस कर देना। तो काफी टाइम के बाद मैं वीडियो बना रहा हूँ, तो आप लोगों जो मेरे सब्सक्राइबर है उन लोग को पता ही होगा कि मैं कितने टाइम के बाद में वीडियो बना रहा हूँ। ऑब्वियसली एक सप्ताह के बाद में ये वीडियो आ रही है। कुछ प्रॉब्लम चल रहा था, तो इसके वजह से मैं वीडियो आप लोग को नहीं दिखा पाया। उसके लिए आई एम सो सॉरी, वेरी वेरी सॉरी। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो थंबनेल देख के आप लोग समझ ही गए होंगे कि आज किस चीज पे ये वीडियो है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते, तो लास्ट तक बने रहिएगा। बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो है और ये मैंने स्पेशली खोज के ये वीडियो लेकर गया हूँ सिर्फ आपके लिए। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। चलिए स्टार्ट हो चुकी है। Hi, my name is Karan Arjun Singh and I'm a Foley artist and a Foley supervisor. देख सकते हो आप लोग फिल्म में जो ऑब्वियसली जो आवाज होता है ना, वो बैकग्राउंड में ये लोग अपना ऐसे तरीके से की हुई हैं, लेकिन अटैच करते हैं। जैसे कोई कांच का बोतल फोड़ा तो ये लोग कुछ ऐसा मूवमेंट करते हैं कि सच में कांच का बोतल फूटा, लेकिन ये लोग सच में वैसा करते हैं भाई साहब। सीक्रेट सुपरस्टार, गोलमाल अगेन। देख लो फिल्म का नाम बता रहे हैं कि किन किन मूवी में इन लोगों ने काम किया था। और हाँ, बाहुबली। देखो When we see a reel, all देखो वहाँ पे वो ब्रिज नहीं हिल रहा भाई, लेकिन वहाँ पे कुर्सी पे इफेक्ट दिखा रहा है और वो ओरिजिनल में लग रहा है कि हाँ हिल रहा है। सोचो इतना तेजस्वी लोग। ये देखो फोली ये लाइव साउंड इफेक्ट्स है। जैसे एक कैरेक्टर चल रहा है तो उसकी चलने की आवाज, एक कैरेक्टर बैठा है उसकी बैठने की आवाज, कुर्सी मेकअप में पूरा करना पड़ता है। किया उसने क्लैप की आवाज, कोई भी हलचल हो रही है फिल्म में तो उसको क्रिएट करना वापस। अब ये जो जसफोली का रूम है ये हमारा कुछ 10 बाय 16 का रूम है और ये काफ़ी है एक फिल्म का फोली। कोई भी कितनी भी बड़ी फिल्म हो यहाँ हम कर सकते हैं। अरे भाई साहब गजब। In all the action sequences, the location props are artificial. Like whatever walls you're seeing, it's artificial. You know, whatever props hitting the actor, or you know, everything is artificial. So to give it real feel and real, solid impact to the action, we need to use all real props here. अभी से आप लोग इस वीडियो के लिए लाइक जरूर कर दे, क्योंकि भाई इंटरेस्टिंग इतना गजब का वीडियो देखने को मिला आप लोगों को यार मुझे भी। So but when I give footsteps say for Kareena, so I have to sound that 40, 45, 50 kg light and walk like her. ये हुमा कुरैशी की सैंडल है, तो ये उसने 1.5 इंच में पहनी थी। अब ये हमारे लिए एडवांटेज इसलिए है क्योंकि इसका साइज थोड़ा सा बड़ा है, तो हम लोग इसको पहन पा रहे हैं। बम ब्लास्ट में ऐसा होता है कि जब ब्लास्ट होता है तो घर टूट रहा है, खिड़कियाँ हैं वो साथ में गिर रही हैं, ब्रिक्स गिर रहे हैं, उसमें डस्ट गिर रहा है, तो वो सारी साउंड हम लोग क्रिएट करते हैं ब्लास्ट में। माइंड ब्लोइंग। ओह गजब। To learn proper Foley, it will take years to get it, right, because the emotions, the authenticity, everything, it's difficult, to get it right. ओह भाई साहब मजा आ गया देख करके भाई साहब। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब आप लोग जल्दी से इस वीडियो के लिए कर दो भाई, कर दो। आगे पता नहीं कुछ भी आने वाला है, लेकिन बहुत ही इंटरेस्टिंग आने वाला है। तो जल्दी से आप लोग से निवेदन है कि आप लोग जितने भी नए सब्सक्राइबर आप लोग चैनल पे आप लोग मेरे से जुड़े हैं तो वीडियो को प्लीज आप लोग शेयर करें, और अगर आप लोग चैनल पे नहीं देख रहे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो चलिए वीडियो खत्म हो चुकी है। आई होप सब कि आप सबने भी एंजॉय किया होगा। तो
मजा ही आया भाई देख करके मुझे। तो आप लोग को कैसा लगा कमेंट सेक्शन में अपना राय बता दीजिएगा। चैनल पे आप लोग जितने भी नए लोग देख रहे हैं प्लीज आप लोगों से निवेदन है, हाथ जोड़ करके ये रहा सब्सक्राइब वाला बटन, इसे दबाना नहीं भूलिएगा। तो चलिए मिलते हैं ऐसे मजेदार और कुछ यूनिक वीडियो के साथ, न्यू वीडियो के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय।